This is the final boarding call. Final boarding call. Final call. Final boarding call for passengers. इंदिरा गांधी हवाई अड्डे में आपका स्वागत है। आपका स्वागत है। Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. कृपया अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें। Thank you. देवी और सज्जनों, Thank you. देवी और सज्जनों, अपने स्थान पर बने रहें। चाय से चलकर हरिद्वार को जाने वाली चाय कृपया ध्यान दीजिए। गरम कचौड़ी समोसा बोलो। कृपया ध्यान दीजिए। जहाँ बोलो। मेजबान नंबर 1 पर आ चुकी है। हमारे साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद।